सोचो कि आप जंगल में मंगल कर रहे हो और अचानक आपको ये आवाज सुनाई दे। ये है लायर बर्ड। ये मासूम सी दिखने वाली चिड़िया किसी भी साउंड को कॉपी कर सकती है, फिर चाहे वो लेजर साउंड हो या फिर कार अलार्म हो या कैमरे की आवाज ही क्यों ना हो। दरअसल मेल बर्ड्स ऐसी अजीबोगरीब आवाजें फीमेल बर्ड्स को आकर्षित करने के लिए निकालते हैं और एक बार तो इसने जंगल में यूज होने वाली चेन सॉ की आवाज को ही कॉपी कर लिया।